तो ये देखो, ये जो हरा तार है, हरा, ये तार इसमें लगा है, इसमें ठीक है, ये वाला। और ये 3 तार हैं, ये फेस में लगी हुई है, निकाल लिया हमने फेस से। और ये 2 तार ऊपर से निकाल लिए। तो ये तीसरा तार है हरा वाला, हम यहाँ से निकाल लेंगे इसको। ये खोल लिया, ये देखो, ये खोल लिया, ये निकल गया। अब ये इसका पूरा ऑटो है, निकाल लिया हमने। इस ऑटो में इस बार खुआ था, क्या उड़ा था इसका पता नहीं। ये निकाल लिया ऑटो, ठीक है। सारा ऑटो, बगैर ऑटो ये एल्टी का स्टार्टर ऐसे दिखता है। और इसमें हमने ये लगा दिया, ये वायर इसमें। अब हम इसके ये फेस डालेंगे हम इसमें। डाल दिया हमने ये इसमें, ये इसमें डाल दिया, और ये डाल दिया इसमें। ये 400 लाइट दिखा रही है अपनी, ठीक है। अब इसको हम शॉर्ट टर्म पे ले चालू करते हैं। तार कैसे मिल रहा है इसको? इसको तार कैसे नहीं मिल रहा है? ऐसा रहा है। इसका क्या मतलब?